प्यारे बच्चों, आज हम जी को कब ग पढ़ेंगे और कब ज पढ़ेंगे यह सीखेंगे। तो जैसे सी के दो साउंड होते हैं, क और स, ऐसे ही जी के भी दो साउंड होते हैं, ग और ज। तो जो ग होता है जी का साउंड वो हार्ड साउंड होता है और ज सॉफ्ट साउंड होता है। तो जैसा कि आपने फोनिक साउंड में जी का हार्ड साउंड सीखा है, तो आइए अब सीखते हैं कि कब जी को ग पढ़ना है और कब जी को ज पढ़ना है। जी का हम सॉफ्ट साउंड सीखेंगे। ये ज होता है जी का सॉफ्ट साउंड जो होता है। जब भी आपको जी के बाद ई, आई या वाई किसी भी वर्ड में दिखे तो आपको जी को ज पढ़ना है। जैसे जर्म, जिराफ, यहाँ पे हम जी को ज पढ़ेंगे। अब देखिए, जर्म में ई है जी के बाद और यहाँ जी के बाद आई है, यहाँ भी आई है। रूल के हिसाब से आपको इसे ग नहीं पढ़ना है, ज पढ़ना है। जैसे जिराफ है ये, तो इसे हम गिराफ नहीं बोलेंगे, यहाँ हम सॉफ्ट साउंड यूज करेंगे जी का, क्योंकि जी के बाद ई है या आई है या फिर वाई हो, ये आपको रूल के हिसाब से पढ़ना है। अगला है जिम। अब देखिए, यहाँ पे ई था, यहाँ आई जी के बाद और यहाँ जी के बाद वाई है, तो इसे भी हम ज पढ़ेंगे, जिम। पेज, यहाँ जी के बाद ई है। लार्ज, मैजिक, जनरल, एनर्जी। तो इन सब में आप देखिए जी के बाद ई, आई या वाई में से एक लगा हुआ है और इसलिए यहाँ पे जी का सॉफ्ट साउंड यूज होगा, ज। आइए अब हम जी का हार्ड साउंड समझते हैं। जी का हार्ड साउंड होता है ग। तो अब यहाँ पे हमें ये ध्यान रखना है कि जब भी जी के बाद ई, आई या वाई, इन तीनों को छोड़ के, है ना, इनके अलावा जब भी कोई भी वॉवेल हो या फिर कॉन्सोनेंट हो तो हम जी को ग पढ़ेंगे। जैसे ग्रास, गेम, गोल्ड, गेट, गम। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जी के बाद ई, आई, वाई में से कुछ भी नहीं है, तो इसलिए हम यहाँ पे जी को ग पढ़ेंगे। लेकिन बच्चों, ये जो है जी को कब ग पढ़ना है और कब ज पढ़ना है, ये निश्चित नहीं है। यहाँ पर यह बात समझ लीजिए, जो कि फोनिक रूल है उस हिसाब से यहाँ पर कोई चीज फिक्स नहीं है कि कब जी को ज पढ़ना है और कब ग पढ़ना है। ऐसे भी कुछ वर्ड्स हैं जिनके बाद जी के बाद ई, आई या फिर
वाई होने के बाद भी हम उन्हें ज नहीं पढ़ते हैं। आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि गिव। यहां देखिए जी के बाद आई है, तो इस रूल के हिसाब से ज होना चाहिए, इसे हम जीव नहीं गिव ही पढ़ते हैं। कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। गेट, टाइगर, गिफ्ट, गियर, फॉरगिव, एटसेट्रा। तो इस तरह के कुछ वर्ड्स हैं बच्चों जिन पे कि कोई भी रूल फॉलो नहीं होता है, और एक्सेप्शन के तौर पे कुछ वर्ड्स हैं जिन्हें हमें इनको याद रखना ही है। कुछ और भी वर्ड्स हैं, तो जैसे जैसे आप बड़े होंगे आपको पढ़ते पढ़ते समझ में आ जाएगा कि कहाँ पे जी का यूज ग करना है और कहाँ पे ज करना है। तो आशा करती हूँ बच्चों आपको जी को कब ग पढ़ना है और कब ज पढ़ना है ये समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं कल की क्लास में।